अस्सलाम वालेकुम। एक ताज़ा तरीन अपडेट के साथ पाकिस्तान कराची में ज़लज़ले की शदीद झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक कराची में रात 10:16 पर ज़लज़ला आया। ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए जिनकी शिद्दत 4.1 और गहराई 15 किलोमीटर थी, जबकि ज़लज़ले का मरकज़ DHA कराची से 15 किलोमीटर शुमाल में था। ये अभी ब्रेकिंग न्यूज़ है, ताज़ा तरीन, जो कराची पाकिस्तान में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। ये आप नज़र देख सकते हैं। ज़लज़ले की जो शिद्दत है उसमें 4.1 ज़लज़ले की शिद्दत थी। ये थी ताज़ा तरीन अपडेट जो मैं आपको दे रहा हूँ। पाकिस्तान में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।